क्या आपको पता है जिस तरह हमारी पृथ्वी पर पानी बरसता है उसी तरह गैलेक्सी के अलग अलग प्लैनेट्स पर क्या बरसता है। ये सुनने में काफी अजीब लग रहा है ना, लेकिन कोई बात नहीं, चलो मैं बताता हूँ। तो देखो, सबसे पहले वीनस यानी शुक्र ग्रह पर तेजाब यानी H2SO4 की बारिश होती है। मार्स यानी मंगल ग्रह पर सूखी बर्फ बरसती है। फिर आता है जुपिटर यानी बृहस्पति ग्रह पर पिघले हुए शीशे की बारिश होती है। इसके बाद भाई साहब आते हैं अपने सैटर्न यानी शनिदेव। शनि ग्रह पर तो असली हीरे बरसते हैं, हीरे। हे भगवान, तेरी लीला अपरंपार है। फिर आता है यूरेनस यानी अरुण ग्रह। अरुण ग्रह पर बर्फ और हीरे एक साथ बरसते हैं। इसके बाद नेपच्यून यानी वरुण ग्रह पर हीरों का तूफान आता है। और सबसे अंत में बेचारा प्लूटो बचता है, जहां नाइट्रोजन युक्त बर्फ बरसती है। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।